बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपके लिए गले की खराश, नज़ला, ज़ुकाम और सर्दी से बचाव के लिए आजमूदा नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ हूँ। तो चलो बिस्मिल्लाह करते हैं। मलाठ 1 डली, सूंड तकरीबन 1 गांठ, 3 अदद लौंग, 8 से 10 काली मिर्चें, आधा चम्मच बेकिंग सोडा या बेकिंग पाउडर, 4 चम्मच चीनी और काली मिर्चें एक हावन दस्ते में डाल के इनको कूट लेंगे। इनको कूट के पाउडर की तरह बना लेंगे और छान लेंगे। अब इन सब को छलनी से छान कर फूक अलहदा कर लेंगे। पाउडर को छानने के लिए चाय वाली छलनी बेहतरीन रहेगी। इस तरह करके हम सारे पाउडर को छान लेंगे। सारी चीज़ें अच्छी तरह छन चुकी हैं, फूक निकल चुका है। अब मेंथोल या सत पुदीना की जगह आप हॉक्स की कैंडीज़ इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे बहुत अच्छा सूदिंग इफ़ेक्ट आता है। अब एक पैन में चीनी डाल के थोड़ा सा पानी शामिल करेंगे। कटी हुई कैंडीज़ भी शामिल कर देंगे। अब चीनी और कैंडीज़ का शीरा बना लेंगे और इनको थोड़ा सा गाढ़ा करेंगे। अब ये तकरीबन पक के तैयार हो चुका है। इसमें मीठा सोडा शामिल करके चूल्हे को बंद कर देंगे और इसको अच्छी तरह हिलाएंगे। अब इसमें सारा मटेरियल शामिल कर देंगे और मिक्स कर देंगे। अब इस सब का एक पाउडर सा बना लेंगे। या कैंडी बनाना चाहें तो कैंडी बना लें। ये पाउडर गले की खराश, नज़ला, ज़ुकाम और सर्दी के लिए बेहतरीन चीज़ है। बिस्मिल्लाह।